खांसी के लिए काढ़ा बनाकर पिएं। खांसी के लिए काढ़ा बनाएं। पहले हल्दी डालें, फिर लौंग डालें, काली मिर्च डालें, काला नमक डालें, अदरक डालें, गुड़ डालें, काढ़ा बनाएं। खांसी के लिए तुरंत फ़ायदा मिलेगा। काढ़ा बनाकर पिएं। बच्चे बड़े कोई भी पी सकते हैं इसको। ठंडा होने के बाद पिएं। इस काढ़े को खांसी में तुरंत फ़ायदा मिलेगा।